तो शुरू करें आज की कविता। मेरी पाठ्य पुस्तक पंछी पिंजरा तोड़ दो की 13वीं नंबर की कविता, जो मेरी सबसे पसंदीदा कविता है। यूँ तो हर कविता के पीछे एक कहानी होती है, लेकिन इस कविता के पीछे कोई कहानी नहीं है। इस कविता में अगर कुछ है तो सिर्फ 3 चीज़ें हैं, और वो है श्रृंगार रस, श्रृंगार रस और श्रृंगार रस। तो श्रृंगार रस से परिपूर्ण इस कविता का आनंद लेते हैं। कविता का शीर्षक है उसके मुख की शोभा अनुपम थी। संग पहली किरण के देखा था, संग पहली किरण के देखा था, संग वन में हिरन के देखा था। संग पहली किरण के देखा था, संग वन में हिरन के देखा था। अंगराई वृक्ष की शाखों सी, अंगराई वृक्ष की शाखों सी, ऐसी यौवन को देखा था। तैरती नीर में मछली सी, तैरती नीर में मछली सी, अद्भुत उसके रूप का दर्शन थी। तैरती नीर में मछली सी, अद्भुत उसके रूप का दर्शन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी, उसके मुख की शोभा अनुपम थी। आँखों में काजल सना हुआ, आँखों में काजल सना हुआ, होठों की लाली शबनम थी। आँखों में काजल सना हुआ, होठों की लाली शबनम थी। नाक से नथुनी लिपटी हुई, नाक से नथुनी लिपटी हुई, माथे की बिंदिया रोशन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी, उसके मुख की शोभा अनुपम थी। उसके केस घने घुंघराले थे, उसके केस घने घुंघराले थे, गालों पर तिल काले काले थे। गले में पड़ी मोतियन माला, उबड़े ओ वक्ष निराले थे। गोरी सुंदर गहरी नाभि, गोरी सुंदर गहरी नाभि, दिखती बड़ी ही सोनम थी। गोरी सुंदर गहरी नाभि, दिखती बड़ी ही सोनम थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी। कमर बांस की टहनी सी, कमर बांस की टहनी सी, उस पर कमर धनी की ओधुन। लड़कियां कमर धनी पहनती है। कमर बांस की टहनी सी, उस पर कमर धनी की ओधुन। हर दिल धक धक करने लगता, जो भी लेता उस धुन को सुन। पाँव कमल के फूल सरीखे, पाँव कमल के फूल सरीखे, लगती नई नवेली दुल्हन थी। पाँव कमल के फूल सरीखे, लगती नई नवेली दुल्हन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी, उसके मुख की शोभा अनुपम थी। ओ सरला थी ओ विरला थी, ओ सरला थी ओ विरला थी, ओ खुद खुदा की कोई कला थी। ओ सरला थी ओ विरला थी, ओ खुद खुदा की कोई कला थी। ओ गंगा थी ओ यमुना थी, अश्रु लिए उसकी नैना थी। ओ गंगा थी ओ यमुना थी, अश्रु लिए उसके नैना थी। कुछ शोक सी थी कुछ चंचल थी, कुछ शोक सी थी कुछ चंचल थी, पूरे मनवन में हलचल थी। ऐसा कुछ पहली बार हुआ, ऐसा कुछ पहली बार हुआ, पतझड़ भी दिखती सावन थी। ऐसा कुछ पहली बार हुआ, पतझड़ भी दिखती सावन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी। अंत की चंद पंक्तियां कुछ इस तरह से है। लुकती छुपती घटा सी थी, लुकती छुपती घटा सी थी, इंद्रधनुषी छटा सी थी। लुकती छिपती घटा सी थी, इंद्रधनुषी छटा सी थी। अलबेली थी मस्तानी थी, उसकी मदमस्त जवानी थी। ओ हथनी सी मतवाली थी, ओ हथनी सी मतवाली थी, उसकी हर एक बात निराली थी। अपने बदन की खुशबू से, अपने बदन की खुशबू से, वन उपवन को महकाती ओ। अपने बदन की खुशबू से, वन उपवन को महकाती ओ। अग्नि को शीतल करने वाली, अग्नि को शीतल करने वाली, ऐसी ओ कामिनी कंचन थी। अपने बदन की खुशबू से, वन उपवन को महकाती ओ। अग्नि को शीतल करने वाली, ऐसी ओ कामिनी कंचन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी, उसके मुख की शोभा अनुपम थी। और अंत की चंद पंक्तियां। चंचल थी ओ निश्चल थी, चंचल थी ओ निश्चल थी, गंगा जल की तरह ओ निर्मल थी। चंचल थी ओ निश्चल थी, गंगा जल की तरह ओ निर्मल थी। यज्ञ की तरह ओ पावन थी, यज्ञ की तरह ओ पावन थी।
मनोहर थी मनोरम थी, मनोहर थी मनोरम थी, कुछ ऐसी उसकी चितवन थी। चंचल थी ओ निश्चल थी, गंगा जल की तरह ओ निर्मल थी। यज्ञ की तरह वो पावन थी, यज्ञ की तरह वो पावन थी। मनोहर थी मनोरम थी, मनोहर थी मनोरम थी, कुछ ऐसी उसकी चितवन थी। उसके मुख की शोभा अनुपम थी, उसके मुख की शोभा अनुपम थी। धन्यवाद।